नानी माँ के जरूरी किचन टिप्स। नंबर 1, अदरक में थोड़ी सी काली मिर्च और शहद मिला लो, गले को आराम मिलता है। नंबर 2, तुलसी और अदरक को गर्म पानी में उबाल लो, सर्दी में बहुत राहत देता है। नंबर 3, हल्दी वाला दूध रात में पी लो, शरीर अंदर से गर्म रहता है। और हाँ, ऐसे ही देसी किचन टिप्स रोज सुनने के लिए मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो।